हेलो दोस्तों, आज हम लोग जानेंगे इस चीज़ के बारे में। इस चीज़ को आप लोग जानते हैं, इस चीज़ का नाम है रैम। रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी। जैसे कि मेरे कंप्यूटर में ये वर्क नहीं कर रहा है, तो इसके बारे में जानेंगे कि क्यों नहीं वर्क कर रहा है। अब इसकी ब्लेड पे नीचे गए और देख सकते हैं कि कितना गंदा पड़ गया है, मतलब कितने सारे जम्स लग गए इसमें। तो मैं क्या करूँगा, सिंपल से इरेजर्स की मदद से इसे साफ़ करूँगा। सो क्या करूँगा, हल्का हल्का इसे साफ़ करते जाऊँगा जब तक ये पूरा क्लीन ना हो जाए। और जैसे ही ये क्लीन हो जाएगा, अपने कंप्यूटर में क्या करते हैं, इसे आसानी तरीके से इसको यूज कर सकते हैं। ठीक है, जैसे इस तरह का देखिए, इस तरफ का यहाँ पूरा ये क्लीन हो चुका है, क्लीन हो चुका है।